हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन ऑन माय चैनल। दोस्तों, हम सभी अपने जीवन में कभी ना कभी ट्रेन से सफ़र किए हुए हैं। जहां ट्रेन एक स्टेट को दूसरे स्टेट से जोड़ती है, वहीं इस सफ़र में, इस यात्रा में जीवन की फ़िलॉसफी भी जुड़ी हुई है। इंडियन रेलवे की तो बात ही निराली है। तो मैं आपको ट्रेन की जर्नी की एक छोटी सी झलक दिखाती हूँ और ये मेरा पूर्ण विश्वास है कि इसे देखते हुए आपको अपने जीवन की कोई ना कोई अनोखी यात्रा तो ज़रूर याद आएगी। May I have your attention, please? Train number 0418 Gwalior Barauni Express, Gwalior to Barauni via Goli Samastipur Dalpinpura is arriving on platform number 1 and 2. गाड़ी संख्या 04885 Gwalior Barauni Express, Gwalior Goli समस्तीपुर दलपतरा बरौनी को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आ रहे हैं। चाय वारिये जी, चाय वारिये, चाय कॉफी, चाय वारिये जी, आने वालों जी, चाय वारिया आते हैं, बताते हैं हम आने वाले चाय वारिये, चाय दूध वाला, चाय वारिये जी। चाय गरम गरम, चाय मसाला चाय, चाय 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 समाई में हमारी